इस वीक का साउंड बहुत ज्यादा खराब था क्योंकि जो इसके कैटलिटिक कन्वर्टर के फिल्टर्स थे अंदर से किसी ने खाली किए हुए थे, वो तोड़े हुए थे। अक्सर मैकेनिक ये जानबूझ के यहाँ सिलेंसर वाले तोड़ देते हैं क्योंकि इसके अंदर मौजूद सिरेमिक है वो स्क्रैप में बिकता है, इसलिए एहतियात किया करें। कभी भी किसी के कहने पे इसके इनर सिरेमिक ना तोड़वाया करें। गाड़ी की पेट्रोल एवरेज भी 2 से 3 किलोमीटर कम आ रही थी और गाड़ी की पिक भी खराब थी। गाड़ी पहले बैठती थी फिर उठती थी। रावलपिंडी इस्लामाबाद में रहते हुए अगर आप अपनी गाड़ियों के कैटलिटिक कन्वर्टर का काम करवाना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 0332 674 2342। हर मॉडल के काबली और चाइना के कैटलिटिक कन्वर्टर दस्तयाब।